ऑलराइट गाइस, हम जाहिर है तो यहाँ पे मेरे पास एक ओरिजिनल एप्पल का चार्जर है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इस चार्जर को मार्केट में ढूंढना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है बिकॉज काफ़ी ज़्यादा फेक मिलते हैं। बट ये जो है मैंने एप्पल स्टोर यूके से मंगवाया हुआ है। यहाँ पे मैं आपको दिखा भी देता हूँ, आप देख सकते हो एप्पल स्टोर यूके से ये मंगवाया हुआ है। और इसको हम जल्दी से खोल लेते हैं ताकि आपको भी पता चल जाए जो ओरिजिनल चार्जर होता है वो किस तरह का होता है। खैर अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस तो ओरिजिनल और फेक चार्जर का ऑलमोस्ट सेम ही होगा। कुछ इस तरीके से आपने इसको ओपन करना है। ओके, तो यहाँ पे मैंने कर लिया इसका बॉक्स ओपन एंड लेट्स जस्ट सी कि क्या मिलता है हमें बॉक्स में। एक अडेप्टर होगा और यहाँ पे केबल नहीं मिलती और ये चीज़ इतनी इंपॉर्टेंट है कि मैं आपको बता नहीं सकता। देखो, आप आईफोन तो ले लेते हो बट